हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। तो उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज हमारे पास में आई है ये एलजी की वॉशिंग मशीन। तो आज वॉशिंग मशीन की असेंबली चेंज करेंगे। तो असेंबली जो है वॉशिंग मशीन की हमारी जो है चूहों ने काट रखी है, पूरी तरह से नष्ट कर रखी है। तो दोस्तों, आज हम इसी को चेंज करेंगे। तो असेंबली कैसे चेंज करें, तो देख सकते हो दोस्तों, ये सारी असेंबली जो है चूहों ने खा रखी है और इसे हम नया मार्केट से लेकर आए हैं और ये हम दूसरा डालेंगे। ये हमारी पुरानी असेंबली है और ये पूरी तरह से चूहों ने खा रखी है और ये हम लेके आए हैं मार्केट से। ये नई असेंबली है जो कि बिल्कुल फिक्स है, ठीक है। तो इसे हम वॉशिंग मशीन में फिट करेंगे। तो दोस्तों, बने रहिए हमारी वीडियो के साथ। तो दोस्तों, ये हमारी असेंबली है, असेंबली चेंज कर रहे हैं हम। और बॉन्ड ज़रूर लगाएं दोस्तों, हर जॉइंट पर बॉन्ड ज़रूर लगाएं। नहीं तो क्या होता है कि अगर जॉइंट नहीं लगाते हैं तो पानी लीकेज की दिक्कत हो जाती है। और ये हमारी असेंबली जो है फिट हो चुकी है बिल्कुल। दोस्तों, मैंने ये आपको असेंबली चेंज करके दिखा दी है। तो आई होप दोस्तों कैसे हो। तो आशा करूँगा कि आप लोग ठीक होंगे।